हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। गाइस, जैसे आप देख पा रहे होगे, ये स्विफ्ट गाड़ी है हमारे पास में। AMT वाली मॉडल है ये। जैसे ये देख स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होगे, यहाँ पे AMT गाड़ी है ये। और गाड़ी स्टार्ट हो रही है, लेकिन गियर इसके अंदर इंगेज नहीं हो पा रहे, गियर नहीं पड़ पा रहे हैं। तो मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ यहाँ पे। तो मैं भी स्टार्ट कर दिया गाड़ी यहाँ पे। जैसे आप देख पा रहे हो, गाड़ी अभी स्टार्ट हो चुकी है। और यहाँ पे ये येलो कलर की लाइट जल चुकी है, जैसे आप देख पा रहे होगे। तो मैं अभी जैसे यहाँ से मैं गियर डालूंगा, इसके कोई सा भी गियर में डालता हूँ। तो मैंने यहाँ पे रिवर्स डाल दिया है, रिवर्स गियर लग गया है। लेकिन यहाँ पे न्यूट्रल का जो लाइट है वो ब्लिंक करने लग गई है। तो चलिए देखते हैं अभी इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ गई है, जिसकी वजह से इसके अंदर गियर नहीं पड़ रहे हैं। यहाँ से तो रिवर्स गियर इसमें लग चुका है, लेकिन स्क्रीन के ऊपर रिवर्स गियर नहीं लगा है। न्यूट्रल की लाइट इसके अंदर ब्लिंक करने लगी है और गाड़ी नहीं चल रही है। जैसे ही मैंने यहाँ पे हैंड ब्रेक डाउन कर दिया है और मैं गाड़ी चला रहा हूँ, मैं एक्सीलेटर तो दे रहा हूँ लेकिन गाड़ी नहीं चल रही है। जैसे आप देख पा रहे हो, एक्सीलेटर ले रही है लेकिन गाड़ी नहीं चल पा रही है। इंजन कंपार्टमेंट के अंदर चलते हैं और हमें वहाँ से कुछ साउंड सुनाई दे रहे हैं। तो चलिए मैं भी आपको साउंड सुनाता हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। तो भाई, जैसे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे कुछ इस तरीके के साउंड हमें सुनाई दे रहे हैं। जैसे आप भी सुन पा रहे हो, ये साउंड गियर बॉक्स की तरफ से आ रहे हैं। तो चलिए अभी हम इसका गियर बॉक्स खोलते हैं। गियर बॉक्स खोलने के बाद मैं आपको बताऊंगा। इसके अंदर ऐसा लग रहा है कि जैसे कि इसका क्लच बेयरिंग टूट गया हो, क्योंकि क्लच बेयरिंग टूटने के बाद इस टाइप के साउंड गियर बॉक्स के अंदर से आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो गियर बॉक्स खोलने से पहले सबसे पहले हम इसका ऑयल डिस्चार्ज करेंगे। ऑयल डिस्चार्ज करने के बाद ही हम इसके अंदर काम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अगर हमने ऑयल डिस्चार्ज नहीं किया तो इसका AMT यूनिट है वो लीकेज कर जाएगी और उसका पिस्टन होता है अंदर से, वो भी इसका बाहर निकल जाएगा, जिसकी वजह से पूरी यूनिट खराब होने के चांस हो जाएंगे इसके। तो सबसे अच्छा फॉर्मूला इसका यही है कि सबसे पहले इसका ऑयल डिस्चार्ज करो और डिस्चार्ज करने के बाद ही AMT यूनिट गियर बॉक्स के अंदर से खोलो। तो अभी चलिए हम इसका ऑयल डिस्चार्ज करते हैं और फिर मैं इसका गियर बॉक्स उतारूंगा। तो दोस्तों, हमने अपना सॉफ्टवेयर लगा दिया है इसके अंदर ऑयल डिस्चार्ज करने के लिए। तो अभी हम इसका ऑयल डिस्चार्ज करते हैं गाड़ी का, क्योंकि ऑयल डिस्चार्ज अगर हम नहीं करेंगे तो हमारी यूनिट खराब होने के चांसेस 90% बढ़ जाते हैं, क्योंकि ऑयल का प्रेशर उसके अंदर बना हुआ होता है, जिसके वजह से इसका ऑयल लीकेज हो सकता है। तो सबसे बढ़िया यही है कि इसका ऑयल डिस्चार्ज कर लो। तो हम वही प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं, हम ऑयल डिस्चार्ज कर रहे हैं सबसे पहले इसका। तो ये वाली DTC इसके अंदर आ रही है, जैसे आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे TCM के कोड इसके अंदर आ रहे हैं। तो हम यहाँ पे आ गए हैं, जैसे आप देख पा रहे होगे। यूटिलिटी पे हमने यहाँ पे क्लिक किया है और यहाँ पे हमें ऑयल डिस्चार्ज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो हम इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट का ये आ रहा है, तो हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमें विंडो यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो हमें इन्हें फॉलो करना है यहाँ पे। तो ये फॉलो करते हुए हमें यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दबाना है यहाँ पे। तो हमारा यहाँ पे ऑयल डिस्चार्ज हो चुका है। तो चलिए अभी हम इसकी यूनिट खोलते हैं और फिर गियर बॉक्स की फिटिंग खोल लेंगे हम इसकी। अभी हमने इसकी AMT की यूनिट हमने बाहर निकाल दी है। जैसे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे ये इसका शिफ्टर सिलेक्टर है, जिसे हम टावर बोलते हैं, शिफ्टर टावर। और ये हमारी AMT यूनिट है, जो कि हमने गाड़ी के ऊपर से निकाल ली है, ये जो कि हमने गियर बॉक्स से निकाल ली है। तो भी हम इसका गियर बॉक्स खोलते हैं, तो देखते हैं अंदर क्या क्या इसका डैमेज हो चुका है। गियर बॉक्स की फिटिंग खुल रही है यहाँ पे। एक्सल हमारे दोनों रिमूव हो चुके हैं, जैसे आप देख पा रहे हो। एक्सल यहाँ से हमारे रिमूव हो चुके हैं और ये राउंड की फिटिंग यहाँ पे खुल रही है, ऊपर की फिटिंग खुल चुकी है। यहाँ पे इंजन माउंटिंग की फिटिंग खुल रही है और यहाँ से इस साइड से राउंड की फिटिंग खुलनी स्टार्ट हो चुकी है हमारी। यहाँ से राउंड की फिटिंग खुल रही है पूरी। तो अभी थोड़ी देर में गियर बॉक्स नीचे आने वाला है।
उतार दें यहाँ पे। जैसे आप देख पा रहे हो फिंगर के साइन यहाँ पे पूरी तरीके से बैंड हो चुके हैं। तो ये हमने गियर बॉक्स आपके सामने यहाँ पे शो कर दिया है। ये गियर बॉक्स आपके सामने है यहाँ पे, जैसे आप देख पा रहे हो। इसका बेरिंग ये डैमेज हो चुका है और यही आवाज़ कर रहा था। ये पूरी तरीके से डैमेज हो चुका है यहाँ पे, जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट करते ही इसके अंदर साउंड पैदा हो रहे थे, जो कि आपने अभी थोड़ी देर पहले सुने होंगे वीडियो के अंदर में। तो ये बेरिंग की वजह से आ रहे हैं। बेरिंग पूरी तरीके से यहाँ पे डैमेज हो चुका है और हीटअप भी हो रहा था, यहाँ से पूरे हीट हो रहा था ये। और यहाँ पे क्लच प्लेट के फिंगर भी पूरी तरीके से बेंड हो चुके हैं, अंदर डाली है यहाँ पे, जैसे देख पा रहे हैं। तो इसी की वजह से गाड़ी के अंदर गियर नहीं डल रहे थे, क्योंकि इसकी भी पूरी जो यहाँ पे चिपक हुआ है पूरी तरीके से, और ये आगे और पीछे कहीं भी नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ये इसके अंदर जैसे हम इसे दबाते हैं तो इसके अंदर प्ले होती है। ये बेरिंग डैमेज होने की वजह से ये आगे पीछे भी होना बंद हो चुका है, जैसे देख पा रहे हो आप। ये सिर्फ हिल रहा है, आगे पीछे नहीं हो पा रहा है। तो चलिए अभी हम बेरिंग को बाहर निकालते हैं इसका, और इसको हम फोर को पूरी तरीके से फ्री करते हैं इसका, और फिर हम इसके अंदर नया क्लच का सामान लगा करके मैं आपको गाड़ी चालू कर करके दिखाऊंगा।